अस्सलामुअलैकुम जनाब, खैरियत से हैं? हाँ जी। अच्छा जनाब, अज तुहाडे वास्ते एक बेहतरीन नुस्खा मैं लैके आया, टोटका लैके आया। हर बंदा खांसी कर रहा है, गला खराब है, नक दे विच अख दे विच समोग पै रही है। बंदा हर परेशानी दे आलम विच है। ते मैं आख्या मैं अपने सज्जणा नूं साडे बजुर्गां दा दस्सिया होया टोटका मैं दस ना देवां। जनाब मैनू भी इंज तकलीफ सी, नक वगदा सी, खांसी नूं बुरा हाल, हाकम साइयां दे बच्चे भी परेशान। मैं आख्या लो जनाब फिर सज्जणो सोहना जा टोटका, देसी टोटका जिंदे नाल स्वाद आए। ते फिर घर दी चीज़ है भाई, बाजारों नहीं मंगानी। घर दे विच बह के फिर ये फायदे वेखो। अल्लाह ताला ने कैसे कैसे तेरे वास्ते इंसान नियमतां पैदा कीतियां ने। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ शिफा भी है, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ रहमत भी है, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ बरकत भी है भाई। ਲੈ ਵੀ ਹੁਣ ਸੁਣ ਲੈ ਭਾਈजान, हर घर ਵਿੱਚ अदरक मौजूद है। अदरक ਐਨੀ अदरक ਲੈ ਲਵੀਂ ਤੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸ਼ਹਿਦ ਲੈ ਲਵੀਂ। ਅਦਰਕ ਦਾ ਪਾਣੀ ਕੱਢ ਕੇ ਤੇ ਸ਼ਹਿਦ ਮਿਕਸ ਕਰਕੇ ਤੇ ਖਾ ਸਜਣਾ। ਕਿੱਥੇ ਸਮੋਗ ਦੇ ਨਾਲ ਤੇਰਾ ਗਲਾ ਖਰਾਬ ਏ, ਉਹ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਣਾ ਸਜਣਿਆ। ਤੇ ਇਸ ਫਕੀਰ ਨੂੰ ਤੂੰ ਦੁਆ ਦੇਵੇਂਗਾ, ਲੈ ਵੀ ਅੱਲਾ ਤੈਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਰੱਖੇ, ਖਾਂਸੀ ख़त्म, गला ख़राब नहीं होएगा। तो मेरा सोना इंशाअल्लाह तेरा गला टना टन टन बोलेगा। अस्सलाम वालेकुम।